किस दल ने संविधान सभा की बैठक का बहिष्कार किया था? मुस्लिम लीग। किसने विधानसभा में 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। न्यायालय के किस महत्वपूर्ण निर्णय में कहा गया कि हमारे मौलिक अधिकारों में कोई कटौती नहीं किया जा सकता है? केशवानंद भारतीय केस 1993। भारतीय संविधान में इनमें से कौन सा अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है? संपत्ति का अधिकार। भारतीय संविधान के किस भाग में चुनाव आयोग की व्यवस्था की गई थी? भाग 15।